نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک خبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت فرمائے. گزشتہ دو روز سے بات چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو مشقت والے اعمال کے ساتھ ڈھانپ دیا ہے اور جہنم کو شہوات اور لذات کے ساتھ ڈھانپ دیا ہے. خلاصہ یہ نکلا کہ جو آدمی مشقت والے اعمال کرے گا اس کے لیے جنت کا راستہ کھل جائے گا اور جو شہوات اور لذات کے پیچھے جائے گا اس کے لیے جہنم کا دروازہ کھل جائے گا. تو مشقت والے اعمال سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے بلکہ عمل کے کرنے میں نیکی کے کرنے میں جو بھی مشقت پیش آئے اسے اس لیے گوارا کرنا چاہیے کہ اس کا نفع بہت بڑا ہے, فائدہ بہت بڑا ہے. کہ جنت جو ملے گی کوئی محدود سے وقت کے لیے نہیں ملے گی بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, ابد الآباد کے لیے. اور وہ آگے کی زندگی ایسی زندگی ہوگی کہ جہاں پر موت کو بھی موت دے دی جائے گی. حدیث میں آتا ہے نا کہ جہنمی جب جہنم میں ہوگا تو وہاں پر اس جہنم کے عذاب کی تکلیف ایسی ہوگی کہ وہ تمنا کرے گا کہ موت آ جائے, لیکن وہاں تو موت کو بھی موت دے دی جائے گی, وہاں پھر موت نہیں آئے گی. تو اس لیے مشقت اعمال کے اندر مشقت, اس سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. اور آسان سی بات یہ ہے کہ ذہنی طور پر اپنے کو آمادہ کرنا چاہیے کہ اعمال کے اندر مشقت ہے, اس لیے اس کو کرنا ہے. کوئی ایسا کوئی میٹھا حلوہ نہیں ہے کہ بس زبان پر رکھا اور نیچے اتر گیا, نہیں. عمل میں مشقت ہے, اسے مشقت کو گوارا کرنا ہے اور اسی مشقت پر اللہ تعالیٰ کا قرب ہے. اگر عمل کی مشقت ختم ہو جائے تو پھر باقی ثواب کس بات کا ملے؟ مشقت پر تو ثواب ملتا ہے. فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے جس عبادت میں لگا دیا ہے وہ اس عبادت کے اندر لگے ہوئے ہیں اور ان کے لیے اس میں کوئی مشقت نہیں ہے, کوئی مشقت نہیں ہے, کیونکہ اس کے خلاف کا کوئی تقاضا ان کے اندر نہیں ہے. جو کھڑا ہے وہ کھڑا ہے, جو رکوع میں ہے رکوع میں ہے, سجدے میں ہے سجدے میں ہے, اور جو جس تسبیح پر لگا دیا وہ تسبیح میں لگا ہوا ہے. اللہ کی حمد, اللہ کی کبریائی, اللہ کی پاکی کو بیان کر رہا ہے. اب اس کے خلاف کا اس کے اندر تقاضا پیدا نہیں ہوتا, کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے. تو اتنی عبادت کرنے کے باوجود, اتنی تسبیح اور حمد کرنے کے باوجود فرشتوں کے لیے کوئی درجات کی بلندی بھی نہیں ہے اور ان کے لیے کوئی اجر و ثواب بھی نہیں ہے, اس لیے کہ ان کے اندر رکاوٹ موجود نہیں ہے. اور ایک انسان کے اندر رکاوٹ موجود ہے, نفس بھی دشمن ہے, شیطان بھی دشمن ہے, قدم قدم پر رکاوٹ بھی پیش آتی ہے. اب اس رکاوٹ کو توڑ کر جب یہ اللہ کے حکم کو بجا لاتا ہے اس پر اس کے لیے درجات کی بلندی ہے, اس کے مراتب بلند ہوتے ہیں, اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے, اجر و ثواب اسے ملتا ہے. تو اعمال کی مشقت کو گوارا کرنا اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور پھر صلہ اس کا ہمیشہ ہمیشہ کی راحت. اسی طرح سے ہر وہ شہوت اور وہ لذت جو اللہ سے غافل کرنے کا ذریعہ بن جائے, کیونکہ ہر شہوت اور ہر لذت اللہ سے غافل کرنے کا ذریعہ نہیں بنتی. اگر آدمی اپنی شہوت کو جائز جگہ پر پورا کرتا ہے اس پر بھی اسے اجر ملتا ہے. صحابہ نے تو سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم بیوی کے حق کو جو ادا کرتے ہیں تو کیا اس پر بھی ہمیں اجر ملتا ہے؟
हालांकि बज़ाहिर इंसान अपनी एक नफसानी ख्वाहिश को पूरा करता है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, इस पर भी तुम्हें अजर मिलता है, क्योंकि अगर इस ख्वाहिश को किसी नाजायज़ जगह पर पूरा करता तो गुनाह होता, जब हलाल जगह पर ख्वाहिश को पूरा कर रहा है अल्लाह इस पर भी अजर अता फरमाता है। तो जायज़ लज्जत और जायज़ शहवत से मना नहीं किया जाता। और जायज़ की तारीफ़ क्या है? जायज़ की तारीफ़ ये नहीं है जो मेरी तबीयत कहे, जो आपकी तबीयत कहे, ये जायज़ की तारीफ़ नहीं है। जायज़ की तारीफ़ यह है कि जिसे शरीयत जायज़ कहे वो जायज़ है, और जिसे शरीयत मना कर दे वो नाजायज़ है। तो इतना इंसान के अंदर एक शऊर होना चाहिए और इस चीज़ का फहम होना चाहिए कि भाई ज़िंदगी शरीयत के मुताबिक गुजारनी है, और लज्जत और शहवत वही हासिल करनी है कि जिसमें अल्लाह राज़ी होता हो, और जिससे अल्लाह नाराज़ होता हो फिर उसके करीब भी नहीं जाना। क्योंकि अगर उन लज्जात और शहवात के करीब गया कि जो अल्लाह से गाफिल करने वाली हैं, तो नतीजा क्या होगा? जहन्नुम का दरवाज़ा खुल जाएगा, और वो जहन्नुम का अज़ाब ऐसा है, उस जहन्नुम के अज़ाब का तहम्मुल इंसान नहीं कर सकता, उसकी बर्दाश्त इंसान के अंदर नहीं है कि वो जहन्नुम कैसी जहन्नुम है कि जिसकी आग इस दुनिया की आग से 70 गुना ज़्यादा अशद है। ये दुनिया की आग जो 70 दर्जे कम है, इसकी तपिश को कोई एक लम्हे के लिए बर्दाश्त नहीं करता, तो जहन्नुम की आग को कैसे बर्दाश्त कर सकता है? इसलिए हर वो लज्जत, हर वो शहवत जो अल्लाह से गाफिल करने का ज़रिया बन जाए, बस ऐसी लज्जत और शहवत से बचना चाहिए। अल्लामा इब्ने जौज़ी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि वो शख्स जिसको अल्लाह ताला ने दौलत ईमान से मुशर्रफ फरमाया, वो गुनाहों में मुनहमिक नहीं होता। यानी गुनाहों में मुनहमिक होने का मतलब क्या? कि उसके दिल के अंदर ईमान का नूर है और उसका गुनाहों के अंदर इन्हिमाक नहीं होता। यानी ऐसा इन्हिमाक कि उसे पता ही ना चलता हो कि ये गुनाह है, ये बुराई है। हाँ, कभी किसी बशरी तकाजे से मगलूब होकर अगर कोई गुनाह हो जाए तो फौरन बेचैन हो जाता है, बेकरार हो जाता है। जैसे आदमी के बदन पे कोई कीचड़ लग जाए, कोई नजासत लग जाए तो बेचैन हो जाता है, और जब तक धो ना ले, पाक ना कर ले, उसे इत्मीनान नहीं होता, उसे वो नजासत बेचैन रखती है। तो इसी तरह ईमान वाला आदमी का जब दामन किसी गुनाह से आलूदा होता है, उसके अंदर भी एक बेचैनी, बेकली पैदा हो जाती है। इन्हिमाक तो बहुत दूर की बात है कि ईमान के साथ गुनाह में इन्हिमाक कैसे हो सकता है। और अगर अल्लाह ना करे कि अगर ईमान के साथ गुनाह में इन्हिमाक है, तो फिर लगता है कि ईमान बहुत कमज़ोर दर्जे पर आ चुका है कि गुनाहों के अंदर इन्हिमाक है, इसे एहसास भी नहीं है। यानी ऐसा अंदर से मफलूज हो चुका है कि गुनाह के गुनाह होने का एहसास नहीं रहा। तो ईमान अंदर से झंझोड़ता है, इसको बेदार करता है। ईमान का नूर अंदर ऐसा है कि वो अंदर से इसे बताता है कि ये सही है, ये गलत है। इसलिए अल्लामा इब्ने जौज़ी फरमाते हैं कि जो वो शख्स कि जिसको अल्लाह ताला ने दौलत ईमान से मुशर्रफ फरमाया, वो गुनाहों में मुनहमिक नहीं होता। जानता है कि ये गंदगी है, गिलाजत है, और कोई जानबूझकर गंदगी और गिलाजत के करीब नहीं जाया करता, किसी बदबू और ताफुन वाली चीज़ के करीब नहीं जाया करता। अगर बाइख्तिजाए बशरियत शहवत उसको गुनाह पर मजबूर करती है, तो उसका ईमान उस शहवत को तोड़ देता है। अल्लाह ने ईमान के अंदर बड़ा पावर दिया है, बड़ी कुव्वत दी है। यहाँ तक हदीस शरीफ में आता है कि जब ये ईमान वाला बंदा पुले सिरात से गुजरेगा, और पुले सिरात कहाँ पर कायम होगी? पुले सिरात जहन्नुम के ऊपर कायम की जाएगी। और वो पुले सिरात कैसी होगी? कि वो बाल से ज़्यादा बारीक और तलवार की धार से ज़्यादा तेज़, और उससे गुजर कर हर आदमी को जन्नत में जाना होगा, और अगर ना गुजर सका तो नीचे जहन्नुम में भी नीचे गिरेगा। तो हदीस में आता है कि ये ईमान वाला बंदा, यानी इस ईमान की ताकत कितनी है और इस ईमान का नूर कितना है, कि जब ये ईमान वाला बंदा उस पुले सिरात से गुजर रहा होगा, तो जहन्नुम नीचे से पुकारेगी कि तू जल्दी गुजर, तेरे ईमान की बुरूदत ने, ठंडक ने, तेरे ईमान के नूर ने मेरी आग की तपिश को कम कर दिया, तू जल्दी यहाँ से गुजर। तो जहन्नुम भी पुकारेगी। अल्लाह ने ईमान की दौलत ऐसी हमें अता की है, क्योंकि मामूली दौलत नहीं है।
इसलिए अपनी ज़िंदगी में सबसे बड़ा मकसद एक ही होना चाहिए कि आदमी अपने ईमान को बचाकर अपनी कब्र तक सलामत ले जाए। बस ये शख्स कामयाब हो गया कि जो अपने ईमान को बचाकर अपनी कब्र तक ले गया। और अगर इस दुनिया, इस फ़ानी दुनिया के अंदर अगर अपने ईमान को दाव पे लगा के चला गया तो फिर आगे कौन सी पूंजी है, कौन सा सरमाया है, आगे पेश करने के लिए कोई चीज़ भी नहीं है। अगर कमज़ोर से कमज़ोर ईमान भी लेकर गया तो वो कमज़ोर से कमज़ोर ईमान भी वहाँ नजात का ज़रिया बन जाएगा। लेकिन अगर ईमान को यहाँ गंवा कर चला गया, और आज कैफियत ये है, ऐसे ऐसे फितने मौजूद हैं जो ईमान पर डाके डालने के लिए, कि ऐसी बातें और ऐसे फितने और ऐसे फ़िरक़े मौजूद हैं कि ईमान के अंदर शकूक पैदा कर देते हैं, शकूक पैदा कर देते हैं, सहाबा के बारे में शकूक पैदा कर देते हैं, शायर दीन के बारे में शकूक पैदा करते हैं। तो याद रखिए कि ईमान तो तस्दीक का नाम है, ईमान किसी शक व शुबे का नाम नहीं है। और जहाँ शक व शुबा आया वहाँ तो ईमान रुख्सत हो जाएगा, फिर वहाँ पर ईमान कैसे बचेगा। इसलिए उलमा के साथ वाबस्ता रहना चाहिए, उलमा के कदमों में बैठना चाहिए, उनकी सोहबतों से इस्तेफादा करना चाहिए, क्योंकि ईमान की हिफाजत का अगर इस दुनिया में कोई ज़रिया हो सकता है तो वो उलमा का दामन हो सकता है, वो नेक सोहबत हो सकती है। उस नेक सोहबत के दायरे के अंदर रहकर इंसान अपने ईमान को बचा सकता है, वरना आज ईमान पर डाके डाले जा रहे हैं। कोई आपसे ये नहीं कहेगा कि आप ईसाई हो जाओ, कोई ये नहीं कहेगा कि आप हिंदू हो जाओ, नहीं, कोई ये नहीं कहेगा। वो ऐसा वार करेगा, ऐसा हमला करेगा कि आपके अंदर शकूक पैदा कर देगा, किसी दीन के मसले के बारे में, शरई मसले के बारे में शक में डाल देगा। और ईमान तो तस्दीक का नाम है, जहाँ शक आया तो ईमान का क्या काम था। इसीलिए हदीस में आता है, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ज़माना ऐसा भी आएगा कि फितने ऐसे पे दर पे फितने आएंगे कि जैसे तस्बीह का धागा अगर टूट जाए तो तस्बीह के दाने पे दर पे गिरने लगते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे फितने का ज़माना भी आने वाला है, और जब ऐसा फितने का ज़माना आए तो तुम अपने ईमान की हिफाजत करना, अपने घर का टाट बन जाना, बस ज़रूरत घर से बाहर निकलना, बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकलना, क्योंकि वो फितने ऐसे होंगे। आपने फरमाया कि आदमी सुबह को मोमिन होगा, शाम को काफिर होगा, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को काफिर होगा। सहाबा तो सुनकर बेचैन हो गए, परेशान हो गए कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा भी होगा। सहाबा के ईमान तो बड़े मजबूत थे, उसे तो कोई डगमगा नहीं सकता था, उनका यकीन बड़ा कामिल था, तो ऐसा क्यों होगा, आखिर उसका सबब क्या होगा कि ईमान से आदमी महरूम हो जाएगा, ईमान को दाव पे लगा देगा। आपने फरमाया कि दुनिया के चंद टकों के लिए अपने ईमान को बेच देगा, अपने ईमान को दाव पे लगा देगा। ईमान ज़ाया क्यों होगा, इस फ़ानी और मुर्दार दुनिया के लिए अपने ईमान को ज़ाया कर देगा। जबकि हकीकत यह है कि दुनिया से साथ जाने वाली चीज़ क्या है, जितना भी मालो दौलत जमा कर ले, जितनी भी जायदाद और प्रॉपर्टी बना ले, लेकिन साथ जाने वाली चीज़ क्या है, ना माल साथ जाएगा, ना जायदाद साथ जाएगी, ना कोई ओहदा और मनसब इंसान के साथ जाएगा। अगर साथ जाने वाली कोई चीज़ है, इसका ईमान और इसका अमल सालेह, नेक अमल और इसका अमल बद, जो कुछ बुरा अमल किया होगा वो इसके साथ जाएगा, और फिर इसकी मौत के साथ ही इसकी जजा और सज़ा का अमल भी शुरू हो जाएगा। लोग कहते हैं जी क़यामत तो बड़ी दूर है, पता नहीं लाखों बरस हैं, हज़ारों बरस हैं, कितने बरस हैं क़यामत के आने में, तो किसी को मालूम नहीं है क़यामत कब आएगी, लेकिन आएगी तो ज़रूर। लेकिन वो क़यामत जब आएगी, जब आएगी, लेकिन आज जिसकी मौत वाक़ हो गई उसके लिए तो आज ही क़यामत क़ायम हो गई, अब वो कौन सी क़यामत का इंतज़ार कर रहा है। तो हमें उस क़यामत का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, हमारी जो क़यामत है वो तो हमारे सरों पे मुसल्लत है, वो एक सांस के फासले पर है,
हमारी क़यामत एक हिचकी के फासले पर है कि एक सांस अंदर जाके बाहर ना आया, हमारी क़यामत कायम हो गई। एक हिचकी के साथ रूह परवास की, हमारी क़यामत कायम हो गई। तो हम कौन सी क़यामत का इंतज़ार कर रहे हैं? इसलिए इस धोखे में नहीं रहना चाहिए, इस धोखे से अपने आप को निकालना चाहिए। और जो ज़िंदगी के लम्हात हमें हासिल हैं, जो भी लम्हात ज़िंदगी हैं, बड़े कीमती हैं। एक एक लम्हे की कदर करनी चाहिए, एक एक लम्हे की कदर करनी चाहिए। ना मालूम कब पैगाम अजल आ जाए, ना मालूम कब ज़िंदगी की शाम हो जाए। हंसता बसता आदमी है, चला जाता है। आप देख रहे हो जहांगीर साहब अभी उस दिन कल जोहर की नमाज यहाँ पढ़ रहे थे, मैं मस्जिद में आया तो यहाँ कुर्सी पर बैठे थे, और थोड़ी देर के बाद इतलाही इंतकाल हो गया। यानी मस्जिद से नमाज पढ़ के गए, यहाँ कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़ रहे थे। तो किस चीज़ पे इंसान नाज कर सकता है? इसलिए अपनी मौत को कभी फरामोश नहीं करना चाहिए। और हमें तो इसकी याद रखने का सबक दिया गया, तालीम दी गई। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्सिरु ज़िक्र हाज़िमिल लज़्ज़ात अल मौत। फरमाया कि ये लज्जतों को क़त करने वाली चीज़ कौन सी लज्जतें? वो लज्जतें जो अल्लाह से गाफिल करने वाली हैं, जिसमें इन्हिमाक अगर बढ़ता है, उन लज्जतों में इन्हिमाक अगर बढ़ता है तो दुनिया की मोहब्बत बढ़ती है। और जब दुनिया की मोहब्बत जितनी बढ़ती जाती है, उतनी आखरत से गफलत होती जाती है। इसीलिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो दुनिया की मोहब्बत है ना, ये तमाम खराबियों की जड़ है। हुब्बु दुनिया रासु कुल्लि खतीआ, ये तो तमाम खराबियों की जड़ ये दुनिया की मोहब्बत है। और फिर किस पर दिल दे रहा है? फ़ानी दुनिया पे दिल दे रहा है? ये दुनिया इस काबिल है कि जो जब से ये दुनिया वजूद में आई है, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा एक बस्ती से गुज़र हुआ, मैंने उस बस्ती को हंसता बसता देखा, सरसब्ज़ो शादाब देखा। फिर 500 बरस के बाद फिर मेरा गुज़र हुआ, देखा वो तो खंडरात के अंदर वीराने में तब्दील हो चुकी थी। फिर मेरा उस बस्ती से 500 बरस के बाद गुज़र हुआ तो फिर वहाँ पे एक शहर आबाद था। तो इस दुनिया की हर चीज़ से फना की बू आती है, फना की बू आती है। और ये जो हमारी एक छोटी सी ज़िंदगी है, महदूद सी ज़िंदगी है, बहुत महदूद है, और जिसका अक्सर हिस्सा तो हम गुजार भी चुके हैं। अब तो बहुत थोड़ा सा सरमाया हमारे पास बाकी है। उस थोड़ी सी पूंजी को अगर एहतियात से खर्च कर लें, और वो एहतियात से खर्च करना क्या है, ये जो थोड़ी सी उम्र की पूंजी बची है ना, इसे अगर सोच सोच कर अल्लाह की रज़ा के अंदर अगर खर्च कर लें तो ये वहाँ पर काम आने वाली है। हज़रत मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब रहमतुल्लाह ने अपना वाक़िया बयान किया। फरमाया कि एक मरतबा मैं अपने उस्ताद हज़रत मौलाना असगर हुसैन साहब देवबंदी रहमतुल्लाह के पास गया, अक्सर कले जाता था। एक दिन जो गया तो हज़रत ने फरमाया कि भाई मौलवी शफ़ी, आज हम और तुम अरबी में बातें करेंगे। तो मैंने पूछा कि हज़रत इसकी क्या वजह कि अरबी में बातें करेंगे? तो फरमाने लगे कि देखो अरबी ना तुम बहुत अच्छी तरह बोल सकते हो, ना मैं बहुत अच्छी तरह बोल सकता हूँ, क्योंकि हमारी मादरी ज़बान नहीं है। जब हम अरबी के अंदर बातें करेंगे तो तुम भी सोच सोच कर बोलोगे और मैं भी सोच सोच कर बोलूँगा, तो हम ज़रा एहतियात के साथ गुफ्तगू करेंगे। क्योंकि जब हम अपनी ज़बान में गुफ्तगू करते हैं तो फिर हमारी गुफ्तगू बेएहतियाती का शिकार हो जाती है, उसमें गीबत भी आ जाती है, उसमें बहतान भी आ जाता है, इल्ज़ाम तराशी भी आ जाती है। हम देख सकते हैं हमारी गुफ्तगू कैसी होती है, जिसमें कोई एहतियात का दामन हमारे हाथ में नहीं होता, जब शुरू हुई तो बेएहतियाती। फिर फरमाने लगे कि भाई हमारी मिसाल तो वो है कि एक आदमी सफ़र पे गया और ज़्यादा राह और तोशा अपने साथ लेके चला, लेकिन अभी उसकी मंजिल दूर थी कि उसने बहुत सा ज़्यादा राह और तोशा पहले ही खर्च कर दिया। अब सफ़र तवील है और सरमाया थोड़ा सा है, तोशा थोड़ा सा है, अब उसे बड़ी एहतियात से वो खर्च करता है। फरमाने लगे कि अल्लाह ने उम्र अता फरमाई, हमने अपनी उम्र का अक्सर हिस्सा गफलतों में गंवा दिया।
अब तो जी ये चाहता है कि ये थोड़ा सा हिस्सा जो बाकी बचा है, इस थोड़े से पूंजी को, सरमाए को, इस तोशे को बड़ी एहतियात के साथ खर्च करें। इसलिए मैंने कहा कि आज अरबी में बातें करें, ना तुम अच्छी तरह बोल सकते हो ना मैं अच्छी तरह बोल सकता हूँ, इसलिए सोच सोच कर बोलेंगे। तो भाई ज़िंदगी के मामले में कभी धोखे में नहीं रहना चाहिए। और अगर कोई सवाल करे कि ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत क्या है, ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत क्या है, तो ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है। मौत है, इस मौत से किसी को मफर नहीं है। कि दुनिया के अंदर खुदा के मुनकिर तो हैं, कहते हैं जी खुदा का वजूद ही नहीं है, ऐसे लोग भी मौजूद हैं, ऐसे फ़िरके, ऐसी जमातें हैं, ऐसे मुल्क भी हैं, कहते खुदा है ही नहीं, खुदा के मुनकिर। लेकिन जो खुदा के मुनकिर हैं, मौत के मुनकिर नहीं है, मौत को वो भी मानते हैं। तो मौत ऐसी अटल हकीकत है। तो ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत अगर है तो भाई मौत है। इसलिए उसकी तैयारी रहनी चाहिए और उसके लिए अपने को तैयार करना चाहिए। और जो जितना इस पर अपने को तैयार करता है, फिर मौत से उसे डर नहीं लगता, मौत का शौक उसके दिल में होता है। इसलिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, या अल्लाह मुझे अपने लिखा का शौक़ अता फरमा, अपनी मुलाकात का शौक़ अता फरमा। और यहाँ तक हदीस में आता है कि जो अल्लाह की मुलाकात को पसंद करता है, अल्लाह उसकी मुलाकात को पसंद करता है, और जो अल्लाह की मुलाकात को पसंद नहीं करता, वो अल्लाह उसकी मुलाकात को पसंद नहीं करता। और अल्लाह से मुलाकात का ज़रिया क्या है, वो मौत है। इस फरमाया अल मौत व जिसरुन यूसलुल हबीबी इलल हबीब, कि ये मौत तो एक पुल है, एक रास्ता है, एक गुजरगाह है, जो दोस्त को दोस्त से मिला देती है। कि मौत के रास्ते से गुजरेगा तो दोस्त से मुलाकात होगी। इसलिए मौत से घबराना नहीं चाहिए, डरना नहीं चाहिए, बल्कि उसकी तैयारी करनी चाहिए। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आखिरतु लिल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما یا الله جو ماضی کی زندگی غفلتوں میں گزر گئی اے اللہ اس کی تلافی کا ہمیں فکر عطا فرما अपने माजी पर निदामत और पशेमानी अता फरमा पक्की सच्ची तौबा की या अल्लाह तौफीक अता फरमा या अल्लाह जो लम्हात ज़िंदगी अब बाकी हैं ऐ अल्लाह एक एक लम्हे की क़दरदानी की तौफीक अता फरमा एक एक लम्हा अपनी याद में अपनी ताअत में गुजारने की तौफीक अता फरमा ना क़दरी से बचा ना शुक्री से बचा हर किस्मी या अल्लाह तरक्यात अता फरमा या अल्लाह सबके दिलों के नेक इरादों को तमन्नाओं को अज़ग़ैब पूरा फरमा सबकी हाजात को पूरा फरमा सबकी परेशानियों को दूर फरमा बीमारियों से या अल्लाह हिफाजत फरमा हर नागहानी बला और मुसीबत से या अल्लाह हिफाजत फरमा ज़मीनी आसमानी आफात से या अल्लाह हिफाजत फरमा मूजी अमराज से या अल्लाह हिफाजत फरमा या अल्लाह सबके इल्म में अमल में रिस्क में खूब खैर व बरकत फरमा अबवाब रिस्क या अल्लाह कुशादा फरमा रिस्क हलाल अता फरमा आसान अता फरमा बरकत वाला अता फरमा या अल्लाह कभी किसी को मखलूक का मोहताज न बना हमेशा अपने दर का साहिल और भिकारी बना
अपने दर का मंगता और सवाली बना। या अल्लाह अपने गैर से हमारी उम्मीदों को क़ता फरमा, अपनी ज़ाते आली का यकीन हमारे दिलों में पैदा फरमा। या अल्लाह हर उम्मीद को अपनी ज़ात से वाबस्ता करने वाला बना। या अल्लाह ईमान की तरक्की अता फरमा, आज़ा की सलामती अता फरमा, हर मोहताजी से माजूरी से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमा, इस मुल्क को अमन का सलामती का गहवारा बना। हर किस्म की दहशतगर्दियों से, फिरकावारियत से, मजहबी मुनाफरत से इस मुल्क की या अल्लाह हिफाजत फरमा, इस मुल्क में रहने वालों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह महंगाई के गिरानी के अजाब से या अल्लाह लोगों को नजात अता फरमा। या अल्लाह सबके गुजर बसर को आसान फरमा, सबके सफ़ेद पोशी के भरम को या अल्लाह कायम फरमा। या अल्लाह किसी को मखलूक के आगे रुसवा न फरमा, मखलूक के आगे सवाल की जिल्लत से या अल्लाह हिफाजत फरमा। या अल्लाह हर ज़रूरत को अज़ग़ैब पूरा फरमा, हर काम में आसानी का मामला फरमा, अपनी मदद और नुसरत को शामिल हाल फरमा, सबकी हिफाजत भी फरमा, सबकी किफालत भी फरमा, सबकी ज़रूरियात को अज़ग़ैब पूरा फरमा। ज़िंदगी में या अल्लाह आसानियाँ अता फरमा, मुश्किलात को दूर फरमा, सबके घरों में चैन सुकून आफियत राहत अता फरमा, नेमतों की फरामानी अता फरमा, घरों के माहौल को या अल्लाह जन्नत निशा बना, आपस में मोहब्बतें उल्फतें पैदा फरमा, नफरत को अदावत को या अल्लाह दूर फरमा। या अल्लाह सबकी औलादों को नेक सालेह बना, आँखों की ठंडक बना, वालिदैन के लिए राहत का ज़रिया बना, सदक़ा जारिया बना। या अल्लाह वालिदैन को औलाद की खुशियाँ देखना नसीब फरमा, मुस्तकबिल को या अल्लाह ताबनाक बना। या अल्लाह जो हमने मांगा वो भी अता फरमा, जो ना मांग सके वो भी अता फरमा। या अल्लाह हम महदूद, हमारा मांगना महदूद, या अल्लाह आपकी अता ला महदूद। ए अल्लाह अपनी शान करीमी से अता फरमा, हमारे मांगने को ना दे, अपनी शान करीमी से या अल्लाह अता फरमा। या अल्लाह अपनी रहमतों का, बरकतों का, राहतों का नुज़ूल फरमा, जहमतों को या अल्लाह दूर फरमा। या अल्लाह हमें आफियत दारैन अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंत समीहुल अलीम, व तुब अलैना इन्नक अंत तव्वाबुर रहीम, व जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु, व सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला नबी करीम। आमीन।